गेम में शॉर्ट गन तो बहुत चलाते होंगे, लेकिन क्या आपने कभी इस तरह से चलाया है? तो चलिए शॉर्ट गन चलाने वाले मजदूरों के लिए एक बवाल कैरेक्टर कॉम्बिनेशन के बारे में बताता हूँ, जिसका यूज करने के बाद आपकी क्रश के साथ साथ आपके नूबरे दोस्त भी आपकी इज्जत करने लगेंगे। सबसे पहले आपको कैरोलिन दीदी को लगाना है, जिससे आप जब भी शॉर्ट गन जैसी हथियार चलाएंगे तो आपकी मूवमेंट स्पीड को 16% बढ़ा देगी। फिर आपको हयातो भैया को लगाना है, जिसकी मदद से आप सामने वाले दुश्मन की वेस्ट और हेलमेट के आर पार गोली मार सकते हैं। इसके बाद आपको सबकी चहेती केली जी को लगाना है, जिससे आपकी मूवमेंट स्पीड को 6% के साथ साथ आपके फायरिंग रेट को 106% बढ़ा देती है। और लास्ट एक्टिव स्किल में आप कोई सा भी कैरेक्टर लगा सकते हैं। शेयर कर दो अपने नुबरे दोस्तों के पास और कमेंट में बताएं आपका फेवरेट